The topic for this session is TCP/IP protocol. Before going to start with the topic, first we should be able to understand what do we mean by protocol. Protocol means the set of rules between two communicating parties on how communication is to be proceed. What is the requirement of these protocols? Protocols are required for communicating worldwide, means one of the machine is manufactured in India and one machine is manufactured in America, suppose. So the rules for these two machines should be same so that a better communication is to be proceed. That's why the protocols are required. Now who decide these protocols? The protocols are decided by some national and international forums are deciding the protocols. Now we'll come to the topic, that is TCP/IP protocol. In the last lecture we have seen what is OSI reference model, open system interconnection model. We have seen that there are 7 layers in OSI model, whereas for the TCP/IP model there are, we can have 5 layer or 4 layer. Means if you are going to refer the Frozen, you will find 5 layers are there in TCP/IP. If you are referring Tenenbaum, you will find 4 layers are there in TCP/IP model. But mostly 4 layers are used in TCP/IP model. Here what is the difference? In the TCP/IP model, the last 2 layers of OSI, we can say last when we are at the receiver, then last 2 layers, this is the data link layer and physical layer, both are merged and it is called as network access layer. Okay, network layer is called as internet layer, transport layer is as it is transport layer. And the function of these 3 layers, that is session, presentation and application, is merged as an application layer. Okay, who has developed this TCP/IP model? It is developed by ARPANET. ARPANET has developed the TCP/IP model. Okay, this is developed by ARPANET and this is developed by ISO. Okay, this 5 layer architecture is developed by ISO, 4 layer architecture is developed by ARPANET. What is ARPANET? The American Defense Agency funded the ARPANET for developing this TCP/IP model. Okay, now we have seen the various functions of OSI layer. In the OSI layer, whatever the applications are there, there are various application protocols like HTTP, SMTP, FTP, DNS. These are various applications. These applications, in the application layer, here the application, presentation and session layer, all the functionalities will be done only with the help of only application layer in the TCP/IP model. Here we have some differences between TCP/IP and OSI. TCP/IP is more reliable. Actually this OSI reference model is a theoretical model. Okay, it is a theoretical model, but practical model is TCP/IP. TCP/IP mein kya hota hai? TCP/IP में एक्चुअल प्रैक्टिकल मॉडल है, जो एक्चुअल में ट्रांसमिशन होता है. अगर हम किसी नेटवर्क में ट्रांसमिशन कर रहे हैं तो दोनों होस्ट के बीच में जो इंटरनेट यूज होता है उसमें कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है? TCP/IP होता है. ये थ्योरेटिकल मॉडल है, इट इज अ थ्योरेटिकल मॉडल. इसमें एक्चुअल डिफरेंस क्या होता है कि नेटवर्क लेयर ओनली, ओके दिस डेवलप्ड प्रोटोकॉल देन मॉडल, दिस इज इंपॉर्टेंट. ये जो है पहले इसके प्रोटोकॉल्स डेवलप हुए, उसके बाद में मॉडल डेवलप हुआ. किसमें? TCP/IP में. जबकि OSI क्या है? इट इज डेवलप्ड मॉडल, पहले मॉडल बनाया गया और उसके बाद में देन डिसाइडेड द प्रोटोकॉल्स. ओके, सो TCP/IP इज मोर रिलायबल एंड OSI इज लेस रिलायबल. देन इन द नेटवर्क लेयर ओनली, इट द नेटवर्क लेयर ओनली प्रोवाइड्स कनेक्शन लेस सर्विसेज, वेयर एज इन द OSI लेयर, नेटवर्क लेयर प्रोवाइड्स बोथ कनेक्शन लेस एंड कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विसेज. एक और डिफरेंस क्या है? ट्रांसपोर्ट लेयर डज नॉट प्रोवाइड एश्योरेंस डिलीवरी ऑफ पैकेट इन TCP/IP, वेयर एज इन OSI ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोवाइड्स एश्योरेंस ऑफ डिलीवरी ऑफ पैकेट्स. ओके, दीज आर सम डिफरेंसेज बिटवीन TCP/IP एंड OSI मॉडल. द फंक्शन ऑफ ईच लेयर वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन द प्रीवियस वीडियो, वॉट एक्चुअली हैपन्स इन एवरी लेयर. देन वी नो the various topologies are decided into the physical layer, then the how to encode the data, multiplexing, demultiplexing, and then the node to node delivery,
फ्लो कंट्रोल, एरर कंट्रोल, ओके, दीज एरर कंट्रोल, दीज फंक्शंस आर प्रोवाइडेड बाय नेटवर्क एक्सेस लेयर ओवर हियर. एंड इंटरनेट लेयर इज वेरी मच सिमिलर टू नेटवर्क लेयर. इस लेयर में क्या होता है, आईपी एड्रेसिंग डिसाइड होता है, जिस पे पैकेट वर्क करते हैं. जैसे हमने यहाँ पे देखा था कि ट्रांसपोर्ट लेयर पे क्या होता है, फ्रेम्स रहेंगे, सॉरी सेगमेंट्स, यहाँ पे सेगमेंट्स होते हैं. मीन्स क्या होगा, यहाँ से जो डेटा बिट्स में आएगा वो सेगमेंट्स में डिवाइड हो जाएगा, सेगमेंट्स से यहाँ पे पैकेट्स में डिवाइड हो जाएगा, और ये पैकेट्स फिर फ्रेम में कन्वर्ट हो जाएंगे और फिर यहाँ पे बिट्स में कन्वर्ट हो जाएंगे. ओके, लाइकवाइज द डेटा फ्लो इज देयर फ्रॉम ट्रांसपोर्ट लेयर टू द फिजिकल लेयर. ऐसे ही यहाँ पे भी होता है, ट्रांसपोर्ट लेयर के जो फंक्शंस हैं, व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ ट्रांसपोर्ट लेयर, ये जो है नोड टू नोड डिलीवरी करता है. ओके, नोड टू नोड डिलीवरी, सॉरी पोर्ट टू पोर्ट डिलीवरी, पोर्ट टू पोर्ट डिलीवरी इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ट्रांसपोर्ट लेयर. और क्या करता है ट्रांसपोर्ट लेयर, यस, व्हाट अदर फंक्शनैलिटीज ऑफ ट्रांसपोर्ट लेयर, इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन करेगा. ओके, एंड इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मल्टीप्लेक्सिंग, डी मल्टीप्लेक्सिंग, एरर कंट्रोल, फ्लो कंट्रोल, जिसमें हमने एरर कंट्रोल में देखा था कि चेकसम मेथड. ठीक है, ये सारे लेयर्स के एक्चुअल फंक्शंस हमने ऑलरेडी कवर किए हैं कि जब हमने OSI रेफरेंस मॉडल किया है, लेकिन TCP/IP में सिर्फ उस इसी मॉडल को, एक्चुअली ये मॉडल जो है यहाँ पे क्लियर हो जाता है कि यहाँ पे प्रोटोकॉल्स फर्स्ट, इट इज़ डेवलप्ड बाय, प्रोटोकॉल्स आर डेवलप्ड फर्स्ट एंड देन मॉडल, हियर द मॉडल इज डेवलप्ड फर्स्ट एंड देन प्रोटोकॉल्स. ठीक है, तो ये मॉडल और ये मॉडल में कोई रिलेशन सिर्फ इतना ही है कि इसमें डिटेल में, जैसे हम थेरोटिकल एक्सप्लेन करते हैं और प्रैक्टिकल, इसमें दोनों में डिफरेंस होता है, तो इट इज़ नथिंग बट अ थेरोटिकल मॉडल, जबकि ये प्रैक्टिकल, एक्चुअल में ये मॉडल यूज होता है जब भी हम इंटरनेट पे कम्युनिकेट करते हैं, देन दिस मॉडल इज यूज्ड. ओके, व्हाट एल्स रिमेनिंग, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज इंटरनेट प्रोटोकॉल, TCP/IP प्रोटोकॉल इज ऑल्सो कॉल्ड एज इंटरनेट प्रोटोकॉल. ठीक है, जबकि फोर लेयर आर्किटेक्चर में नेटवर्क लेयर को बोलेंगे इंटरनेट लेयर, ट्रांसपोर्ट लेयर एज इट इज ट्रांसपोर्ट लेयर, एंड सेशन प्रेजेंटेशन एप्लीकेशन, इनके जो जो फंक्शंस होते हैं वो सेम रहेंगे एप्लीकेशन लेयर में. क्या क्या फंक्शंस होते हैं सेशन लेयर में, सेशन इस्टैब्लिश होगा, सेशन रिकवर होगा, रिस्टोर होगा. जैसे सपोज कोई सेशन है, वो सेशन अगर टर्मिनेट हो जाए तो फिर रिस्टोरेशन भी किसमें होता है, एप्लीकेशन लेयर के थ्रू होगा. ये सारे फंक्शंस जो है वो इसमें होंगे. जैसे डेटा सिंक्रोनाइजेशन है, देन डेटा इंक्रिप्शन, डेटा डिक्रिप्शन, उसको कॉम्प्रेस कैसे करना है, देन कोड कन्वर्जन, दैट इज रिस्पॉन्सिबल बाय एप्लीकेशन लेयर, एंड द वेरियस एप्लीकेशन दैट वी हैव डिस्कस्ड, द एप्लीकेशन प्रोटोकॉल्स, ऑल दीज फंक्शनैलिटीज आर रिस्पॉन्सिबल फ्रॉम दिस एप्लीकेशन लेयर, से इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल ऑफ देम. ठीक है, ट्रांसपोर्ट लेयर में कनेक्शन लेस एंड कनेक्शन ओरिएंटेड, TCP एंड UDP. ठीक है, कौन सा कनेक्शन स्टैब्लिश करना है, दैट इज रिस्पॉन्सिबल बाय ट्रांसपोर्ट लेयर. वी हैव डिस्कस फॉर द इंटरनेट लेयर, इन द इंटरनेट लेयर वी कैन हैव द IP एड्रेसिंग, थ्रू द IP एड्रेस इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर सोर्स टू डेस्टिनेशन ट्रांसमिशन. ठीक है, और ये लेयर में क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं, इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर सोर्स टू डेस्टिनेशन ट्रांसमिशन थ्रू IP एड्रेसिंग. देन राउटिंग, व्हाट इज राउटिंग, फाइंडिंग द शॉर्टेस्ट पाथ. ठीक है, कोई पैकेट को आपने ट्रांसमिट किया है, अभी वो कौन सा पाथ फॉलो करेगा ये कौन डिसाइड करेगा, नेटवर्क लेयर. मीन्स नेटवर्क लेयर के थ्रू जो ट्रांसमिशन, जो इन्फॉर्मेशन सेंड होगी राउटर को, दैट राउटर वी हैव द डिफरेंट पाथ एंड इट विल फाइंड द शॉर्टेस्ट पाथ, दैट इज कॉल्ड एज राउटिंग. ठीक है, ये फंक्शनैलिटी होती है यहाँ पे इंटरनेट लेयर का, जो फंक्शनैलिटीज हमने OSI में डिस्कस किया है नेटवर्क लेयर का, इट इज सेम एज इंटरनेट लेयर इन TCP/IP मॉडल. ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.